अरे अब कौन याद कर रहा है? अब इसकी हिचकी तो रुक गई, लेकिन तुम्हें पता होना चाहिए कि जल्दी जल्दी खाना, अल्कोहल या फिर बहुत तीखा खाने से हमारी स्टमक वॉल डिस्टेंडेड हो जाती है। इससे बने सेंसरी सिग्नल वेगस, फ्रेनिक और सिंपैथेटिक नर्व्स के जरिए मेडुला ऑब्लंगेटा के हिकअप सेंटर तक पहुंचकर रिफ्लेक्स में डायफ्राम स्पाज्म और ग्लॉटिस के अचानक बंद होने से हिक साउंड प्रोड्यूस होता है। अचानक डराने से हमारा फाइट और फ्लाइट सिस्टम एक्टिवेट होता है, एड्रेनलिन सर्ज करता है और हिकअप के रिफ्लेक्स को रोक देता है। इसी बात को आचार्य चरक ने अपनी चिकित्सा स्थान में बताया है कि ठंडे पानी से मुंह धोना, अचानक डर, प्राण का भय, क्रोध, हर्ष आदि से हिक्का का वेग शांत होता है।